आओ। हेलो। हेलो। क्या हुआ, लेट होगा क्या? मैं एक लड़की के साथ कॉफी पीने के लिए कॉफी शॉप आया था। कॉफी तो पी ली, बिल नहीं दिया। अब बिल भरूंगा तो मुझे यहाँ से जाने देंगे, वरना मुझे यहाँ पर बर्तन धोने पड़ेंगे। मुझे बर्तन नहीं धोने हैं, प्लीज। अनु, मिस यू टू। अनु, जल्दी से कॉफी बना दो, सिर फटा जा रहा है। क्यों बेटा, जी अंकल। तुम भी कॉफी पियोगे? ये सिर्फ ब्लैक कॉफी पीता है और कुछ नहीं पीता पापा। तो वही बना दो, तुम्हें तो बनानी आती है ना। बनानी आती हो तो भी वो हम जैसे लोगों के साथ नहीं पिएगा। ये दूसरे लोग हैं। किसके साथ पीता है? क्यों? अनु, रात के लिए राइस नहीं चपाती बना देना बेटा। क्यों बेटा, चपाती ठीक रहेगी ना? ये स्प्रिंग रोल्स के अलावा कुछ नहीं खाता पापा। तो ठीक है, वही बना दो। लेकिन ये हम जैसे लोगों के साथ नहीं खाता पापा, उसके लिए दूसरे लोग हैं। प्लीज। किसके साथ खाते हो तुम? लक्ष्मी, हाँ उस दिन मंदिर से लाए हुए लड्डू है क्या? हाँ। एक मुझे और एक इसे दे दो। मुझे नहीं चाहिए अंकल, थैंक्स। और वो लड्डू नहीं खाता है तो फिर क्या खाता है? रेड वेलवेट केक्स, वो भी हम जैसे लोगों के साथ नहीं खाता है तो फिर किसके साथ खाता है? तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ मेरी माँ। अन्नू को क्या हुआ है? पता नहीं अंकल। सुनो, खाना खा लो। नहीं अंकल, मेरा पेट भर गया। क्या है ये बुलशिट? देखो बेटा, वो बुलशिट नहीं, ब्लू शर्ट है। उसे इंग्लिश नहीं आती ना। ब्लू शर्ट। ओके। मम्मा, बुलशिट का मतलब कैसी आफत आ गई? सही तो कहा मैंने, इंग्लिश आती है मुझे।